एक दिन जंगल में दादी और बंदर घूम रहे थे। बंदर ने अचानक कहा, दादी, हमें अपना घर बनाना चाहिए। दादी ने मुस्कुराकर कहा, तो चलो लकड़ियां और पत्ते इकट्ठे करो। दोनों ने मिलकर मेहनत की। दादी ने दीवारें बनाई, बंदर ने छत लगाई। उन्होंने पेड़ की डालियों से झूला भी लगाया। घर बनते ही जानवरों ने आकर देखा और तारीफ की। बंदर ने खुशी से कहा, अब ये हमारा छोटा सा स्वर्ग है। दादी ने हंसते हुए कहा, जहां प्यार हो वहीं घर होता है।